हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ योगेश जोशी अगेन एंड माय करंट लोकेशन इज़ जोधपुर एयरपोर्ट राजस्थान इंडिया में जो कि है। एंड करंटली आई एम स्टैंडिंग नियर बाय द पार्किंग एंड अराइवल यू नो गेट ऑफ दिस एयरपोर्ट वेटिंग फॉर समबडी हुज़ कमिंग फ्रॉम आउटसाइड जोधपुर टू दिस lovely place by a flight. And I would like to show you some things which are being noticed by me while you know waiting in the nearby the parking area. You can see these PPEs. I remember you know seeing some of these stuff while coming from Delhi to Jodhpur around 5-6 days back. So these are lying now, they've been used, you can see everything. Their task was completed, I believe. And this is, by the way, what Air India flight, I believe. The label of the face shield says it's been provided by Air India. But the passengers or the people who would have used these things, they realize that these things are not required anymore, so say three it over here, because I can see, you know, so that's the common thing. I believe everybody or anybody might be or may be doing it, but ideally, as for me, you can see these masks also. So these things should not be, you know, thrown like this in this fashion. Because it's again, yes, it's an airport. Firstly, it's a public facility, but you know, and obviously, yes, these things are not good, right? They are being worn by the people to safeguard ourselves, to protect ourselves from this deadly virus called coronavirus. So my only request is to the authorities would be, as an ordinary person, because I don't, I'm not getting a good feeling about, you know, these things being lying in this fashion over here. And as I said, these are dangerous things, right? There might be some virus or something which can infect others. Whoever, I believe somebody will definitely pick up these things. So those guys know, and those guys obviously are the fighters, COVID fighters or Corona warriors, and they must be wearing protection and, you know, all safety gear while picking up of these things from here. But I believe there might be some, you know, who might not be of that profession, but they might, you know, pick up these things because they might be used by them, or they might see some value or some, you know, benefit in case they take these things to their homes or wherever they stay. तो होगा क्या, जिस फाइट को पूरा वर्ल्ड कोशिश कर रहा है रोकने की कि स्प्रेड ना हो ये, that it should not spread. We have to, you know, ensure that these things don't spread to one, then two, then multiplications happens. मेरे ख्याल से वी हैव बीन डूइंग ऑल गुड एफर्ट्स, द एंटायर वर्ल्ड इज, यू नो, फाइटिंग ब्रेवली टू थ्रो दिस वायरस आउट ऑफ आवर पर्सनल लाइव्स एज वेल एज प्रोफेशनल लाइव्स. तो आई थिंक हम सब अपने अपने तरफ से कोशिश कर रहे हैं, बट पॉइंट इज कि ये थोड़ी सी ये चीज़ें जो हैं, इनको हम लोग जहाँ इनका जो होना चाहिए, जिस तरह से ये होनी चाहिए, ये चीज़ें जहाँ जानी चाहिए, आइडियली दे शुड बी कोई कैसा होना चाहिए एरिया वेयर यू नो पीपल कमिंग वाइल कमिंग आउट ऑफ द एयरपोर्ट दे यू नो दे मेक श्योर दैट दीज थिंग्स आर डम्प्ड इन दोस एरियाज वेयर दे विल बी हैंडल्ड विद अटमोस्ट यू नो प्रिकॉशन एंड eventually destroyed or whatever needs to be done. So those guys, I'm sure, must be knowing all those things.
to how to dispose of these things or that, so that nobody else uses them further. तो सुझाव यही है कि एक ऐसा एरिया बनाएं, हर जगह पे बनाएं, जहाँ पे भी पब्लिक प्लेसेस हैं, यहाँ पर भी इस तरह से गैदरिंग्स लोगों की हो रही है, टू इंश्योर दैट यू नो एवरीबडी इज सेफ, सो दैट आई एम ऑल्सो सेफ, आई फील ऑल्सो सेफ, कि मेरे को फ्लाइट में तो मिलेगी वो सेफ्टी सब कुछ, बट हो सकता है कि कोई ऐसी चीज़ मैं किसी को कनेक्ट में आ जाऊँ या कॉन्टैक्ट में आ जाऊँ जो कि इस तरह से यहाँ पड़ी हुई है यहाँ पब्लिक प्लेस में, और वो कोई टच करके मेरे साथ में अगर आ जाता है या मेरे कॉन्टैक्ट में आता है तो आई विल बी इन अ डेंजरस पोजिशन देन. तो ओनली रिक्वेस्ट इज रेलिवेंट अथॉरिटी शुड टेक अ नोट ऑफ इट एंड ट्राई टू यू नो डू समथिंग अबाउट इट, सो दैट यू नो कोई मेरी तरह नेक्स्ट पैसेंजर आके ये चीज़ें नोटिस करे या ना करे. बट जो एक प्रोटोकॉल कहता है वो कायदे से होना चाहिए. अगर वो हॉस्पिटल्स में हो रहा है, होटल्स में हो रहा है, घरों में हो रहा है, तो इन पब्लिक प्लेसेस में भी होना चाहिए इस तरह से. जिससे कि पहले तो इसका स्प्रेड बढ़ेगा, कंट्रोल में आएगा वो जो बढ़ रहा है इस तरीके से स्प्रेड इसका, तो उस पर कंट्रोल करने की कोशिश एक होगी, ये सही डायरेक्शन में होगी मेरे ख्याल से, अगर हम इन चीज़ों को राइट जगह पर डिस्पोज ऑफ करें. और प्लस खुशी भी होगी कि भाई हम लोग भी कुछ, हमको भी लग रहा है कि यस एयरपोर्ट्स आर सेफ, यू नो द एंटायर गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू यू नो इंश्योर दैट जो भी सिटीजन्स हैं उस कंट्री के वो पूरा उनको कॉन्फिडेंस दे, उनका पूरा सपोर्ट करे, पूरा उनको वो करे, मोटिवेट करे कि भाई प्लीज़ यूज़, आप अपनी नॉर्मल लाइफ कोशिश न्यू नॉर्मल में एडजस्ट होइए पहले तो विद ऑल प्रिकॉशंस प्रोटोकॉल्स जो भी आपको लेने हैं सेफ्टी के लिए अपने और प्लस फिर जो आपके सामने वाला सेकेंड या थर्ड कोई है, चाहे वो फैमिली है, चाहे वो ऑफिस वाले हैं, चाहे वो पब्लिक प्लेसेस पे कोई भी पैसेंजर्स हैं, तो वो पैसेंजर्स हैं. तो गवर्नमेंट इज डूइंग एवरीथिंग टू ब्रिंग बैक दैट सेम प्री कोविड एरा. एंड एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन मेरे ख्याल से यू नो ऑर्डिनरी इंसान के नाते हम लोग भी कोशिश करें कि इस तरह से ना इन चीज़ों को वो करें. प्लीज़ आस्क, आई बिलीव होगा ये, आई एम श्योर दैट आई कैन सी डस्टबिन अराउंड सी, बट ये डस्टबिन सारे ओवरफ्लो हो रखे हैं, सारे ओवरफ्लो कर रहे हैं देखिए, तो जिसकी वजह से क्या हो रहा है, पीपल आर फोर्स टू थ्रो दीज थिंग्स इन पब्लिक. वो रोड पे ही फेंक रहे हैं, इधर उधर फेंक रहे हैं उनको, क्योंकि बिकॉज दे वांट टू गेट रिड ऑफ इट एज सून एज पॉसिबल. तो उनको जहाँ पे भी जो जगह दिख जाती है, स्पॉट दिख जाता है, वो फेंक देते हैं उन चीज़ों को. तो देखिए डस्टबिन बने हुए हैं एवरीवेयर, डस्टबिन आई कैन सी डस्टबिन डस्टबिन डस्टबिन, लेकिन थोड़े बहुत जो दिख रहे हैं जो वो थोड़े सारे फुल वाली कैपेसिटी में है, तो नोबडी वुड वांट टू यू नो टच और इवन ट्राई टू कम नियर टू दोस बिन्स, बिकॉज दे नो दैट दैट्स नॉट अ गुड थिंग विच इज पुट इनसाइड इट. तो वो उससे बचने के लिए वो रोड पे फेंक रहे हैं, पब्लिक कहीं भी फेंक रहे हैं, पार्किंग में फेंक रहे हैं, जहाँ को जगह दिख जाती है फेंक देते हैं. तो मेरे ख्याल से डस्टबिन है तो इनको खाली करवाइए, जैसे ही ये लगता है कि भाई सेंसर्स लगाइए. वी हैव स्मार्ट टेक्नोलॉजीज, डिजिटल टेक्नोलॉजीज हैं हमारे पास आज की डेट में, IoT है हमारे पास में, स्मार्ट जो भी लगाना है ट्रैकर्स लगाइए इन डस्टबिन पे कि भाई जैसे ये भरने की कैपेसिटी पे आ रहे हैं तो यू नो देयर इज अ मैसेज विच गोज आउट टू दैट टीम, क्लीनिंग टीम, कि भाई इसको खाली कीजिए जल्दी से, सो दैट द अदर पर्सन कम्स, जैसे ही आते हैं वो अपने आप ऑटोमेटिकली यू नो दे यू नो डंप दीज थिंग्स इन द इन दोज बिन्स, नॉट लाइक दीज जो आप देख रहे हैं सामने इस तरह से. तो विद दिस यू नो थॉट इन माय माइंड, आई थॉट ऑफ रिकॉर्डिंग दिस, शेयरिंग माय एक्सपीरियंस एंड लर्निंग्स एंड ऑब्जर्वेशंस, एंड आई होप नेक्स्ट टाइम मैं ही खुद अगर यहाँ इस जगह पे आऊँ तो मैं इस चीज़ों को ना देखूँ ऐसे पब्लिकली पड़े हुए. तो आई थिंक दैट वुड बी द बिगेस्ट हैप्पीनेस फॉर मी मोमेंट जो होगा वो. थैंक यू गाइस, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, स्टे पॉजिटिव इन लाइफ. बाय, टेक केयर.